सो क्या तुम भी उन लोगों में से हो जो सोचते हैं कि साउंड इफ़ेक्ट्स वीडियो पे उतना इम्पोर्टेंट रोल प्ले नहीं करते हैं? इमेजिन करो, गोलमाल में तुम्हारा फेवरेट आइकॉनिक फ़नी कैरेक्टर लकी पूरा साइलेंट होता, पूरा गूंगा होता, कुछ बोल नहीं पाता। सो तब इमेजिन करो क्या होता? क्या वो तुम्हारा फेवरेट कैरेक्टर बन पाता? नहीं, राइट? ऐसे ही साउंड इफेक्ट्स होते हैं। क्यों? क्योंकि उस कैरेक्टर में जान नहीं रह जाती है। अब चाहे खाना हो या फिर वीडियो, बिना नमक के स्वाद नहीं आता। तो ऐसे ही वीडियो होती है जिनमें बिना साउंड इफेक्ट्स के मज़ा नहीं आता। पहले हम ये जानते हैं कि क्या साउंड इफेक्ट्स नॉर्मल वीडियोस पे भी इतना इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है। सो ट्रस्ट मी, चेंज करके देखो, लगा के देखो साउंड इफेक्ट्स, और देन आपको रिजल्ट दिख जाएगा कि आपकी वीडियो कहाँ से कहाँ जा रही है। हाँ, बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है यूट्यूब में, बट वही है, छोटी छोटी चीज़ें किसी चीज़ को कुछ बना देती है। और अब बात करते हैं अपने टॉपिक पे, सिनेमैटिक वीडियो के साउंड इफ़ेक्ट्स पे। हाँ, अभी आगे बताता हूँ साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से लेना है फ्री में। सो सबसे पहले अपनी वीडियो को एक्सपोर्ट कर दो। जिस भी ऐप पे तुम वीडियो को एडिट करते हो, मैं कैपकट को प्रेफरेंस करता हूँ और मैं बहुत टाइम से कैपकट को यूज़ कर रहा हूँ। सो मैं कैपकट पे ही एक्सपोर्ट करूँगा और उसी पे एडिट करूँगा। दैन उसके बाद घुसते हैं हम फ्री वेबसाइट पे जिसका नाम है पिक्साबे। सो पिक्साबे में आपको साउंड इफ़ेक्ट्स, बैकग्राउंड म्यूज़िक, यूट्यूब के लिए स्टॉक इमेजेस, स्टॉक वीडियोज़ सब कॉपीराइट फ्री मिल सकते हैं। सो हम वहीं घुसेंगे। और हाँ, बहुत ज़्यादा सॉर्ट आउट पिक्साबे को, क्योंकि मैं उसी की भी साउंड इफेक्ट्स और बैकग्राउंड म्यूजिक को सिनेमैटिक वीडियो पे यूज़ कर रहा हूँ, और लिंक भी डाल दिया है डिस्क्रिप्शन पे, तो वहाँ से क्लिक करके जा सकते हो। बढ़ते हैं अपने मेन काम पे। सो पिक्साबे में जाने के बाद जो भी तुम्हें बैकग्राउंड म्यूजिक के साउंड इफेक्ट चाहिए उसे डाउनलोड करो, सर्च करना पहले, एंड डाउनलोड करने के बाद कॉपी, एक लिंक आएगा उसे कॉपी कर लेना ताकि वो तुम अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दो ताकि तुम पे कॉपीराइट ना पड़े। उसके बाद अपने ऐप पे जाओ जिस पे भी तुमको वीडियो एडिट करनी है, और वहाँ वीडियो को अपना सिलेक्ट करो। देन उसके बाद ऐड ऑडियो में जाओ और वहाँ पे उस ऑडियो को ऐड कर दो। जैसे मैंने इस पे एक नेचर वाला साउंड बैकग्राउंड म्यूजिक डाला, और बचे वाले पार्ट को उस तरीके से फेंक दो जैसे तब तुम काम नहीं आते और लोग तुम्हें मगर क्यों। देन उसके बाद अपने हिसाब से और बैकग्राउंड म्यूजिक ढूंढ लेना जहाँ पे भी तुमको लगाना है। जैसे मैंने फिर एक टेम्पल वाला बैकग्राउंड म्यूजिक लगाया। और जब तुम पे किसी चीज़ का क्रिएटिव लिबर्टी हो ना, कुछ चीज़ पे तुम कर सकते हो, तो खेलो यार उसके साथ। जब मिला है साउंड इफेक्ट, खेलो, कट करो, साउंड इफेक्ट्स डालो, उसको और चीज़ें चेंज करो, और देखो क्या क्या कर सकते हो वो सब करो। बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे लाइक, सब्सक्राइब, फाइनल रिजल्ट तो देख लो।